अरे भाई एप्पल तोड़ो। ओहो भैया वो तो नीचे कुएं में गिर गया। अरे आप टेंशन मत लो, आपका बड़ा भाई नीलू अभी हाल एप्पल को लेके आएगा। अरे हाँ भाई, ए भगवान मेरे भाई की मदद करना। कुएं में बहुत बड़ा मोष्टक है जिससे उसको बहुत बड़ा खतरा है। हे भगवान, जब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक कर दो, मेरा भाई मोष्टक से लड़कर वापस जरूर आएगा। आप देखते रहिएगा। मेरा भाई अब मोष्टक से लड़ने लगा। मोष्टक ने मेरे भाई को चबा लिया लेकिन कुछ नहीं कर पाएगा। कुछ टाइम बाद मेरा भाई ऊपर आ जाएगा। देख लीजिए आ गया है ना। अरे वाह, आपने सब्सक्राइब भी कर दिया, धन्यवाद मेरे भाइयों।